नमस्कार मित्रों, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज कि आजकल सर्दियों का मौसम है। सर्दियों के मौसम से बच्चों को खांसी, सर्दी, जुखाम और ये टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती है। तो उसको ठीक रखने के लिए एक छोटा सा ट्रीटमेंट्स है, वो अपने बच्चों को दें, जिससे बच्चों को ये खांसी जुखाम से बचाया जा सके। और बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं बच्चों को इस कारण से, तो उनके लिए ये छोटा सा ट्रीटमेंट से देखेंगे कैसे करना है। थोड़ा सा टैल्कम पाउडर लगाएंगे इधर और फिर इधर पूरा, ठीक है। ये कान के पीछे से और नीचे तक स्लिप करके लाना है, ऐसे ऐसे और ऐसे, ठीक है। तो ये 10 बार करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है। सो पहले लेफ्ट से शुरू करेंगे और फिर राइट में। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। थोड़ी देर का गैप देंगे, उसके बाद फिर दोबारा से 1 मिनट का गैप देने के बाद फिर करेंगे। और ये इस बार अभी 30 तक काउंट करेंगे हम। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। ये इधर भी 30 तक करेंगे। 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30। फिर थोड़ी देर का गैप देंगे 1 मिनट का। और ये ध्यान रहे कि पूरा यहाँ से लेकर पूरा नीचे तक जाना है इसे, और इधर भी, और हमेशा लेफ्ट से शुरू करना है। ये बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट्स है। खांसी हो बच्चों को, सर्दी जुखाम या सांस लेने में कोई दिक्कत हो रही है, तो ये ट्रीटमेंट देंगे तो ये बच्चे को काफ़ी रिलीफ मिलेगा और तुरंत रिलीफ मिलेगा। उसके बाद फिर 1 मिनट गैप के बाद फिर ये 10 बार करेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। और ये दिन में 3-4 बार कर सकते हैं। 3-4 बार करने से ये हमारे जो लंग्स की कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी, और जो बच्चों को दिक्कत हो रही है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, जिससे सब लोग इस ट्रीटमेंट्स का फ़ायदा लें, बच्चों को कोई प्रॉब्लम्स ना हो। हम आपके साथ हमेशा, आपको स्वस्थ रखने के लिए हमेशा आपके साथ खड़े। धन्यवाद।